विषाक्त कप सिरप शिशु जीवन नेबा परे एबे पुणी थे सावधान तीनिटी कंपनी को कड़ा चेतावनी देछि डब्ल्यूएचओ। शिशु मृत्यु मामला घटना को गंभीरतार सह नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन एवं कोल्ड्रिप समेत तीनिटी औषध कंपनी को निर्देश रही कि सेमानकर जो कप सिरप रही ये विषाक्त चेतावनी जारी करा जायछि कंपनी को। भारत में विषाक्त कप सिरप 20 अधिक शिशु जीवन नेबा परे एभली गोटे निर्देश दिया जायछि। घटना को गंभीरतार सह नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन कोल्ड्रिप समेत तीनिटी औषध कंपनी को सेमानकर कप सिरप संपर्क में चेतावनी जारी करा जायछि। जो कप सिरप गुड़िक मध्यप्रदेश में अनेक शिशुंकर मृत्युर कारण होइतिला। जहाँ रिपोर्ट रही कि विश्व स्वास्थ्य संगठन श्रीनस फार्मार कोल्ड्रिप रेडेक्स फार्मार रेसिफ्रेस एवं टीआर एवं सेफ फार्मार रियल लाइफ सिरप को चेतावनी देते निर्दिष्ट बैच गुड़ी को चिन्हट करा जायछि जो मिश्रण थिबा जणा पड़िछि एवं विषाक्त कप सिरप। विश्व स्वास्थ्य संगठन कहिछि जे ये सब सिरप गुड़िक स्वास्थ्य पाई विपद सृष्टि करने सहित यह शरीर में मारात्मक रोग मध्य सृष्टि करिपारे। ये कप सिरपर परीक्षारू डाइथिलिन ग्लाइकोल नामक गोटे विषाक्त रासायनिक पदार्थ मिलता जहाँ कप सिरप रे बहु परिमाण रे व्यवहृत होइछि। आ गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा होछि रासायनिक पदार्थर रंग किंबा गंध नाही, तेणु यहाकू परीक्षा बिना चिन्हट करबा मध्य कष्टकर। एही सिरप को मिठा करबा पई व्यवहृत होइथा एवं तमिलनाडु जो श्रीसन औषध कंपनी रही लाइसेंस को संपूर्ण भाव बातिल करा जायछि। एवं आ गोटे कथा डब्ल्यूएचओ कहिछि जदि मार्केट रे एभली सिरप के देखे ताले तुरंत रिपोर्ट करबा पई कहा जायछि। डॉक्टर सूर्य प्रकाश चौधरी स्वास्थ्य विशेषज्ञ आम सहित जोड़ी होती आलोचना करने। डॉक्टर चौधरी आपको आलोचना को स्वागत करुच्ची। आप जानते किछि दिन तले विषाक्त कप सिरप किछि शिशुंकर जीवन नहीं तापर डब्ल्यूएचओ आज तीनिटी कप सिरप को चेतावनी जारी कर संपूर्ण भाव भारत बैन करमती देखो बारंबार आम आलोचना करते पिला क्षेत्र में कप सिरप विशेष किसी आवश्यकता न थाए जो कप थाए जो नाजाल कंजेशन होता है कि जोटा भी जो काशटा होता है से कप सिरप बेसी किसी रोल न थाए। एडवर्ट केस आम कहीपर जो अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कि लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन थाए से कप सफिशिएंट दिया होता है कि पिला क्षेत्र में विशेष किसी व्यवहार न थाए। एवं ता सहित कप सिरप जो कंपोजिशन मिसा जाऊँगी कि जहाँ दिया सेटा भी अन्य माने इफेक्ट बेसी किसी आसुनी बर साइड इफेक्ट बेसी आसूची बोली पिला क्षेत्र में मना कराला। किंतु बर्तमान जब आप कहते विभिन्न प्रकार बेस देगी कि विभिन्न प्रकार जो केमिकल से मिसा जाऊँगी जहाँ सब कप सिरप में विभिन्न प्रकार भेजाल करा जाउछि तो निहाती भाव में से सरकार गोटे बयान लगे कि डीसीजीआई तरफ गोटे बयान करा जायछि जे जोठी किछि निहाती इंडिकेशन नथिबो सेठी से माने कप सिरप किछि व्यवहार करि परिबे नाही। तो कप सिरप व्यवहार नै कि बहुत किछि भी कंट्रोवर्सी अछि माने आपण ड्राई कप जोठी होछि सेठी कोन कप सिरप देबे जोठी प्रोडक्टिव कप हो जोठी कफ भाव सेठी कोन कप सिरप दिया जिवो। तेणु कप सिरप ता गोटे विशेष किछि ट्रीटमेंट न थाए जदि किछि इन्फेक्शन है कि काहा को खास होता है एंटीबायोटिक द्वारा ही से इन्फेक्शन कंट्रोल हेई थाए। किंतु कफ सिरप जस्ट खाली गोटे टेम्पररी गोटे कफ सप्रेशन टाइप व्यवहार करा जायते किंतु सेथे जहाँ भी सब दिया जाए जो मॉलिक्यूल्स थाए सेगुड़ा पिला क्षेत्र में बहुत लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट पकड़ थाए। बहुत समय देखी कप सिरप व्यवहार कर लोक हाथ गोड़ थरी थाए। कप सिरप व्यवहार करने द्वारा बहुत समय बहुत ड्राउजी भी रही था विभिन्न समय निद भी रही थाए और लॉन्ग टाइम व्यवहार करा अन्य किसी नर्व रिलेटेड साइड इफेक्ट भी बाहर पार थाए। तेणु कप सिरप जो दरकार थाए इंडिकेशन से कप सिरप व्यवहार करेंगे। मुख्यतः मु कहबी जो ओभर द काउंटर जो मैंने जाकि कप सिरप किणी नौ कप सिरप व्यवहार करते तो बहुत प्रथम रोक लगे पड़ो और जो डाक्तर को बिना प्रेस्क्रिप्शन कई कप सिरप व्यवहार करेंगे ना। आम मानक भी डाक्तर को जाना पड़ो कप सिरप कौट इंडिकेशन रोचे जमी एंटीबायोटिक क्षेत्र में कहते बहुत सारा भाइराल इन्फेक्शन रोचे जो टी ज्वर रहे खास रहे तंटी दर्द हुए और सेटा ऑटोमेटिक किसी दिन पर भल हो जाए। तेणु से अननेसेसरी कप सिरप दवा कि एंटीबायोटिक दवा से सब बेसी किसी रोल किसी न थाए। तेणु जो जहाँ इंडिकेशन डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन हिसाब से आम व्यवहार करने कथा एवं मुख्यतः एमती कप सिरप बयान और जो कप सिरप को जो माने जो बेस दिया जाउछि कि जो सब अपमिश्रण करा अडल्टरी करा से जगह तो निश्चित भाव में बैन करने कथा।
ଏବଂ ବହୁତ ସମୟ ଦେଖୁଥିବେ ଯୁବପିଢି ଗୋଷ୍ଠୀ ପ୍ରାୟ କଫ୍ ସିରପ ଗୋଟେ ନିଶା ଭଳିଆ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତି ଆଜ୍ଞା। ହୁଏତ କୋଉଠି ନା କୋଉଠି ସେଟା ବ୍ୟାନ୍ ହେଇଗଲାଣି ଆପଣ କୋଡେକ୍ସ କଫ୍ ସିରପଟା ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଥିଲା ସେଟାକୁ ବହୁତ ସମୟ ନିଶା ନେଇକି ବ୍ୟବହାର କଲେ ତାକୁ ବି ବନ୍ଦ କରାହେଲାଣି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଉ କିଛି ବି କମ୍ବିନେସନ ଆସୁଛି ଯୋଉଟା କି ଲୋକମାନେ ତାକୁ ଗୋଟେ ନିଶା ହିସାବରେ ବ୍ୟବହାର କରୁଛନ୍ତି ଯୋଉଟା କଫ୍ ସପ୍ରେସନ ଥାଏ ଯୋଉଟା କି ସେଟା ମସିନ ଭଳିଆ କାମ କରିଥାଏ ସେଠି ବି ଆଜ୍ଞା। ଲୋକ ନିଶା ଭଳିଆ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତି ତେଣୁ ମୁଖ୍ୟ ଜିନିଷ ହଉଛି ଆମକୁ ଡିଏସ୍ଆଇ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ପଡିବ ଓଭର ଦ କାଉଣ୍ଟର କଫ୍ ସିରପକୁ ମନ ଇଚ୍ଛା ବିକିବା ତାପରେ ରୋକ ଲଗେଇବାକୁ ପଡିବ ଏବଂ ଆଜ୍ଞା। ଯୋଉ ପ୍ରଡକ୍ସନ ଉପରେ ବି ବହୁତ କିଛି ରୋକ ଲଗେଇବାକୁ ପଡିବ ଟେଷ୍ଟିଂଟା ହଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ଯେମିତି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଫ୍ଲେଭର ମିଶାଉଛନ୍ତି ପାଇନାପଲ ଫ୍ଲେଭର ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଫ୍ଲେଭର ଏଇ ସବୁ ଯୋଉ ଫ୍ଲେଭର ମିଶାଉ ସେଥିରେ ଯୋଉ ପ୍ରକାର ସବୁ ଟକ୍ସିକ କେମିକାଲ ବ୍ୟବହାର ତ କରାଯାଉଛି ଏଇଭଳି କିଛି ସେଇଟା ବି ବିଷାକ୍ତ କଫ୍ ସିରଫକୁ ନେଇ ଡବ୍ଲ୍ୟୁଏଚ୍ଓ ଉଦ୍ବେଗ ପ୍ରକାଶ କରିବା ସହିତ ଚେତାବନୀ ଜାରି କରିଛନ୍ତି ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କ ଆଲୋଚନା ପାଇଁ समय शेष होइछि हमर स्वतंत्र उपस्थापना को रखिबा विदाय दियंतु नमस्कार।